गलत हो रहा है, सब गलत हो रहा है। कुछ लोगों की मिली भगत से सब हो रहा है। हमारे अधिवक्ताओं के पास में बैठने की जगह थी, वो समाप्त की जा रही है। पहले उनको बैठने की व्यवस्था देते, तब चैम्बर तोड़ते या उनको हटाते तो सही था, लेकिन उनको घर से चैम्बर से बेघर कर दिया। जिनको नहीं चिन्हित किया गया उनको तोड़ दिया। 72 चैम्बर जो चिन्हित हुए थे हाई कोर्ट ने जिन्होंने उनको तोड़ते, लेकिन उन्होंने उनको कुछ नहीं किया और सबको जो मतलब बेकसूर लोग हैं उनके चैम्बर हटा दिए। वो कहाँ जाएंगे? जब तक उनको बैठने की व्यवस्था नहीं थी तो क्यों उनके चैम्बर तोड़े गए? वो अब कहाँ बैठेंगे? उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा जो है उचित व्यवस्था नहीं किया गया। करीब 15 मेरा नाम एडवोकेट मोहम्मद मुकीम चिश्ती है। उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा मुझे 15 साल से होते देखते होगा सिविल कोर्ट के अंदर जूनियरों के लिए या कोई जितने व्यक्ति आए हैं और अधिवक्ता व्यक्ति अपना प्रैक्टिस करने के लिए, उनके लिए कोई उचित जो है परिसर की व्यवस्था नहीं की गई। पहली बात यह है कि अगर मैं सरकार से ये अपील करना चाहता हूँ कि लॉ कॉलेजेस बंद कर दीजिए, इनरोल्ड करना बंद कर दीजिए, तब कोई अधिवक्ता आएगा नहीं, अधिवक्ता का भीड़ नहीं रहेगा, अधिवक्ता बैठेगा नहीं तो अधिवक्ता काम का अधिवक्ता का फाइल्स है, अधिवक्ता को काम करना, अधिवक्ताओं को बैठना है, उसके वेलफेयर में उत्तर प्रदेश सरकार ने कुछ नहीं किया। कार्रवाई को जो है हम कार्रवाई को आर्बिट्रेरी माना माने, क्योंकि जब तक वैकल्पिक व्यवस्था न दिया जाता तब तक इनके ऊपर कोई कार्रवाई नहीं होना चाहिए। पहले अल्टरनेटिव वैकल्पिक व्यवस्था करना चाहिए, तब कार्रवाई करना चाहिए।